देखो भाई, अगर आपको बड़ा यूट्यूबर बनना है तो अभी माँ की कसम रखो भाई, इन माँ की कसम देने वालों से दूर रहो। आपको मेरी बात अच्छी लगी है तो लाइक सब्सक्राइब कर कमेंट में जय श्री राम लिखना। तो मैं समझूंगा कि आप जय श्री राम नहीं मानते। ठीक है गाइस, मिलते हैं अगली वीडियो में। Double takedown.